हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे इस छोटे से वीडियो में। फ्रेंड्स, आजकल ना आप लोग देख रहे होंगे कि मेरे वीडियो में लिपसिंग परफेक्ट नहीं जा रहा है। जो मैं शॉर्ट बनाती हूँ, जो मैं कॉमेडी करती हूँ ना, वो आगे पीछे हो जा रहा है। वो किसी सेटिंग के वजह से हो जा रहा है, तो इसलिए मज़ा नहीं आ रहा होगा। मुझे भी बहुत बुरा लग रहा है। वो मुझे समझ में नहीं आ रहा वो कैसे करना है। देखती हूँ एक आध दिन में उसका फिर ठीक हो जाएगा ना फ्रेंड्स, तो फिर बनाऊंगी। मुझे खुद ही अजीब लग रहा है। मैं बोलती हूँ आगे तो वो पीछे, मतलब वो जो ओरिजिनल वॉइस है वो पीछे दिखाता है। मैं सब बोल देती हूँ, ऐसा मतलब दिखता है ना आगे पीछे। मैं कोशिश बहुत करती हूँ। ये मुझे पता नहीं था कि ऐसा होता है, लेकिन ये किसी सेटिंग की वजह से ये गड़बड़ी हो रहा है। तो मैं इसको देखूंगी। मेरे बताने का मतलब ये था कि दोस्तों, आप लोग सोचेंगे कि ये मतलब कितना बुरा लग रहा है, कैसे बोल रही है। तो इसीलिए बता रही थी। लिपसिंग आगे पीछे हो जा रहा है, मज़ा नहीं आ रहा होगा, इसीलिए दोस्तों। तो चलिए ठीक है दोस्तों, देखेंगे। जब सही हो जाएगा तो फिर होने लगेगा। अभी क्या करना है, वो अपना तो फॉर्मेलिटी तो पूरा करना ही होगा। तब तक ऐसे ही चलेगा। फिर सेटिंग सही कर लेंगे, फिर सही हो जाएगा तो फिर से अच्छा हो जाएगा। कोशिश करेंगे कि अच्छा हो। जो भी था, मतलब उससे थोड़ा वो दिखा रहा है, अच्छा नहीं लग रहा। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय। चैनल पर बने रहिएगा। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाकी मेरे वीडियो को खूब सारा प्यार दीजिए। बाय बाय।